और हम आपको वीडियो डालते रहते हैं। जी हाँ किसान भाइयों, आप हमारे से अच्छे अच्छे गाय और भैंसे ले सकते हैं। लोएस्ट प्राइस से लेके हाईएस्ट प्राइस तक हमारे पास गाय और भैंसे मिलता है और ऑल इंडिया डिलीवरी फ्री होती है। जी हाँ किसान भाइयों, हमारा गवर्नमेंट अथॉरिटी के साथ में गाय और भैंसे घर पे डिलीवरी दी जाती है। अभी जो स्क्रीन पे आप गाय देख रहे हो, जी हाँ किसान भाइयों, इसका प्राइस है 50,000 और इसका दूध का बात किया जाए तो इसका दूध है 25 लीटर। जी हाँ किसान भाइयों, इसका दूध है 25 लीटर और इसका प्राइस है 50,000। जी हाँ किसान भाइयों, ऑल इंडिया डिलीवरी फ्री होती है। हमारे डिलीवरी का कोई चार्ज नहीं होता है, गवर्नमेंट अथॉरिटी के साथ में होती है। हमारे पास नए नए गाय और भैंसे आते रहते हैं। अभी जो स्क्रीन पे आप गाय देख रहे हो किसान भाइयों, ये गाय का प्राइस है 40,000 और इसका दूध का बात किया जाए तो इसका दूध है 20 लीटर। जी हाँ किसान भाइयों, इसका दूध है 20 लीटर और इसका प्राइस का बात किया जाए तो 40,000 इसका प्राइस है। हमारा डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा और वीडियो पे आप नंबर ले सकते। जी हाँ किसान भाइयों, अभी जो आप भैंस देख रहे हो, इस भैंस का प्राइस है 70,000 और इसका दूध का बात किया जाए तो इसका दूध है 18 लीटर। जी हाँ किसान भाइयों, इसका दूध है 18 लीटर और इसका प्राइस का बात किया जाए तो 70,000 इसका प्राइस है। जी हाँ किसान भाइयों, हमारे पास नए नए गाय और भैंसे आते रहते हैं और हम डिलीवरी करा देते हैं। हमारा अरावली डेयरी फार्म गवर्नमेंट से अथॉरिटी के साथ में आपको डिलीवरी दी जाती है। और अभी जो स्क्रीन पे आप गाय का वीडियो देख रहे हो किसान भाइयों, इस गाय का प्राइस है 40,000 और इसका भी दूध का बात किया जाए तो इसका दूध है 20 लीटर। जी हाँ किसान भाइयों, इसका दूध है 20 लीटर। हमारे पास अच्छे अच्छे गाय और भैंसे आते रहते हैं। हमारे पास एक से बढ़ के एक गाय और भैंसे हैं। डिस्क्रिप्शन में जो नंबर मिलता है और वीडियो के अंदर जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है, आप उस पर कॉल करो, आपको पूरा जानकारी मिलेगा और आप बेझिझक होकर गाय और भैंसे मंगा सकते हो। किसान भाइयों, जो भी हम वीडियो में बता रहे हैं, हमारा जो दूध बताया जा रहा है, जो प्राइस बताया जा रहा है, आपको पूरा गारंटी के साथ में हम बता देते हैं। जो भी हम आपको बता रहे हैं वो पूरा आपको प्राइस में मिलेगा और जितना दूध बताया जा रहा है वो आपको दूध मिलेगा, उसका हमारा पूरा गारंटी होगा। जी हाँ किसान भाइयों, अभी जो स्क्रीन पे आप भैंस देख रहे हो,